हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग गई आशा करता हूँ आप लोग पढ़ गया होंगे। तो गैस यहाँ पर थंबनेल देख के समझ चुका हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास सैमसंग का गैलेक्सी A26 डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी सैमसंग का A26 5G लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या नहीं रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इस प्रोमो को 100% फिक्स करूँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करना, यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन बिल्कुल लेके आते रहते हैं। कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गाइस, आपका सवाल आपका रीजन कुछ भी हो सकता है। जैसे किसी भाई का सवाल है, स्पीकर में हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया तब से साउंड है आना कम हो चुका है या आ नहीं रहा है। किसी भाई का सवाल है, स्पीकर में ऑटोमेटिक साउंड है रुक गया है या कम हो गया है। किसी भाई का सवाल है, हमारे सिंगल स्पीकर में साउंड है आ नहीं रहा है, सिंगल में आ रहा है। किसी भाई का सवाल हो सकता है, स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड है कम आ रहा है। किसी भाई का सवाल हो सकता है कि भाई हमारा मोबाइल पानी में चला गया, स्पीकर में पानी कैसे निकालें। कोई भी सवाल हो स्पीकर के रिगार्डिंग, आपको इस छोटा सा वीडियो को एंड तक वॉच करना है। मैं आपको लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर जो आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊंगा, सेम सेटिंग आपको फॉलो करेंगे, आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। तो चलिए किसी पर मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहली बात तो आपको जाना सेटिंग के अंदर। जैसे आप सेटिंग के अंदर आओगे, सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सॉफ्टवेयर अपडेट का। जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर साउंड कम हो गया है, आ नहीं रहा है। तो गाइस यहाँ पर अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद स्पीकर में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, तो सिंपली आपको नेक्स्ट का वेट करना है। कभी कभी होता क्या है, सैमसंग के डिवाइस में अपडेट के साथ में बग आए थे, जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने के लिए मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट आने के बाद कोई प्रॉब्लम आ रही है, नेक्स्ट आपका वेट करो, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रीच करेंगे, उसमें आपके बग फिक्स हो जाएंगे। ये एक सॉफ्टवेयर इशू है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही वो फिक्स कर देते हैं। देन आपको सॉफ्टवेयर अपडेट के ऊपर ही एक ऑप्शन दिखाई देगा एसेबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसेबिलिटी पे आओगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा हेयरिंग एनहेंसमेंट का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप हेयरिंग एनहेंसमेंट पर क्लिक करोगे, आपको सिंपली नीचे आना है। आपका जो भी चीज़ खराब है, अगर आपका जो ब्लूटूथ वगैरह का ईयरफोन है वो खराब, वो काम नहीं कर रहा है, एक साउंड वगैरह, तो आप ऊपर की सेटिंग को यहाँ पर ट्राई कर सकते हो। कनेक्ट ऑडियो लिखा है वो। अगर आपका स्पीकर में प्रॉब्लम आ रहा है तो आप क्या कर सकते हो, फोन स्पीकर नीचे दिखाई दे रहा है, इस सेटिंग को ट्राई करना है। सबसे पहली बात आपको चेक करना लेफ्ट है कि राइट है। इससे होता क्या है, आप चाहें तो अपना एक स्पीकर बंद कर सकते हो, नीचे वाला ऊपर वाला कोई सा भी, ठीक है। आप चाहें तो लेफ्ट या राइट करके देख लेना, दोनों स्पीकर को बंद कर सकते हो पर एक एक करके। अगर आपको लगता है स्पीकर में साउंड कम आ रहा है तो आपको चेक करना है ये लेफ्ट है कि राइट है। अगर लेफ्ट या राइट है तो आपको इसे बीच बीच में कर देना, प्रॉपर तरीके से दोनों स्पीकर में साउंड आने लगेगा। किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा हुआ है, बीचों बीच में फिर भी साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, तो आपको करना क्या है, एक बार इसे लेफ्ट या राइट करने के बाद थोड़ा से इसे बीच बीच में लगा देना है। एक बार मतलब आके अपडेट कर देना, हिला देना है, प्रॉपर तरीके से आपका स्पीकर में साउंड कम आ रहा होगा या आ नहीं रहा। कभी कभी ऑटोमेटिक रुक जाता है, वो आने लगेगा। देन आपको आना है पैक। जैसे पैक आओगे, अब किसी भाई का सवाल था स्पीकर में धूल मिट्टी भर जिसकी साउंड कम आ रहा है, या हमारा मोबाइल पानी में कुछ का स्पीकर में पानी बच चुका है, कैसे निकालें। तो आपको सिंपली गूगल पे जाना, किसी भी ब्राउजर पे, यहाँ पर आपको सर्च करना क्लियर स्पीकर। जैसे आप क्लियर स्पीकर सर्च करोगे, आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, फर्स्ट नंबर पर ही आएगी, ठीक है। इस पर आपको क्लिक कर देना है। आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, ये आपको बॉक्स दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। आपके स्पीकर पूरी तरह से क्लीन एंड साफ हो जाएंगे, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। तो हम क्लिक करने से पहले मेरा जो मोबाइल है साइलेंट मोड पर है, तो हटा देता हूँ। अब आपको चलिए मैं क्लिक करके दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हो, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी हो निकाल कर फेंक देगा, आपके स्पीकर क्लीन एंड साफ हो जाएंगे। तो आप ऐसे ही करके ट्राई कर सकते हो। जैसे आप इस बॉक्स पे क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, जैसे आप इस पर बॉक्स पर क्लिक करोगे ऑफ होगा ऑन होगा, ठीक है। ऑन ऑफ यहाँ इस पर ही होगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हो, 2-3 बार चला देना, 20-20 सेकंड तक लगातार आपका स्पीकर क्लीन एंड साफ हो जाएगा और आपका स्पीकर प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएगा, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करना, यहाँ पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना, कोई सवाल है आपका कमेंट कर सकते हो। थैंक यू सो मच। आज की वीडियो में बस इतना ही।